الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم الله تعالى اپنے کلام میں بہت سارے پچھلے اقوام کے واقعات بیان فرمانے کے بعد امت مسلمہ کے لیے نصیحت کی کچھ اہم اور ضروری باتیں ایسے ارشاد فرما دیتا ہے جو تمام واقعات کا خلاصہ ہوتا ہے اور خلاصہ بھی کیسا کہ اگر آپ حضرات اس واقعے میں غور کریں اور اس پورے واقعے کا خلاصہ ان آیتوں میں غور کریں جو آیتیں واقعات کے بعد بیان کی گئی ہیں تو پورے واقعے کا حاصل پورے واقعے سے ہم نے کیا سمجھا اور کیا سمجھانا چاہتے ہیں وہ پوری بات واضح ہو جاتی ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فرعون اور بنی اسرائیل کا واقعہ سورہ انفال میں نقل کرنے کے بعد آیت نمبر 53 میں کیا فرمایا ذالک جو کچھ آپ لوگوں نے سنا فرعون کے ماننے والوں کے سلسلے میں اللہ نے جو گرفت فرمائی فرعون کو جو اللہ نے دریائے نیل میں ڈبایا کذب آل فرعون والذین من قبلہم آل فرعون اور ان سے پہلے لوگوں کو جو بھی اللہ نے سزا دی ہے وہ کیوں دی کفروا بآیات اللہ اللہ کی علامت اور نشانیوں کا ان لوگوں نے انکار کیا اللہ تعالیٰ کی ایک ایک آیت ایک ایک نشانی ہے قرآن پاک میں جتنی آیتیں ہیں ان آیتوں میں سے ایک آیت کا انکار بھی انسان اور مسلمان کو کافر بنا دیتا ہے ایک آیت چاہے جائے کہ آپ اگر آیت کا علماء فرماتے ہیں ایک آیت یہ تو حتمی طور پر کافر ہو جائے گا اگر وہ یوں کہے کہ میں اس آیت کا یہ لفظ نہیں مانتا تب بھی وہ کافر ہو جائے گا کوئی کہتا ہے قل ہو اللہ احد مثلا قل ہو اللہ احد کو نہیں مانتا یا قل کو نہیں مانتا تو تب بھی کافر ہو جائے گا کافر ہونے کے لیے علماء فرماتے ہیں یہ جو حدیث پاک میں ہے یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا یبیع دینہ بارض من الدنیا صبح کا ایمان والا شام کو کافر ہو جائے گا شام کا ایمان والا صبح کو کافر ہو جائے گا یہ جو بات ہے علماء فرماتے ہیں یہ کیوں جہالت کی بنیاد پر ایسا ہوگا
बहुत सारी ऐसी बातें जिनको हम लोग अपने रोज़मर्रा ज़ुबान में इस्तेमाल करते रहते हैं, लेकिन हमें एहसास भी नहीं होता हमारा ईमान हमसे रुख़सत हो चुका है। इसलिए सनाउल्लाह साहब पानीपति रहमतुल्लाहि अलैह बहुत बड़े आलिम हैं, जय्यदुल इस्तेदाद बुज़ुर्गों में से हैं, ऐसे बुज़ुर्ग हैं जो मुसल्लम हैं, यानी तमाम बुज़ुर्ग उनको मानते हैं। सनाउल्लाह साहब पानीपति रहमतुल्लाह बहुत पुराने बुज़ुर्गों में से हैं। उन्होंने अपनी किताब में कुफ्रिया अल्फाज लिखे, ये लफ्ज़ बंदा ज़ुबान से कहता है तो काफिर हो जाएगा। काफिर होने के लिए लंबा चौड़ा अकीदे की ज़रूरत नहीं है, छोटी मोटी बात भी अगर कह देगा तो काफिर हो जाएगा। इसलिए उलमा कहते हैं पहले जानो कि कुफर किसे कहते हैं, तो काफिर बंदा कैसे बनता है, काफिर बंदा कैसे होता है। अगर हम कुफर किसे कहते हैं नहीं जानेंगे तो फिर उसके बाद कुफर से बचेंगे कैसे। अब अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं, और एक बात मैं आपको ये भी अर्ज़ करता चलूँ, हमारी ज़िंदगी में बाज़ मरतबा बेबरकतियाँ होती हैं, बेबरकतियाँ, तबाहियाँ, मुसीबतें, परेशानियाँ, हालात। उलमा फरमाते हैं आबा व अजदाद ने ज़िंदगी में कोई ऐसी गलती करते हैं जिस गलती पर उन्होंने तौबा नहीं की, और उस गलती पर किसी की बद्दुआ उन्होंने ली, और वो बद्दुआ नस्ल हा नस्ल तक चलती है। और हम लोग फर्स्ट एड करते रहते हैं, भई ये करो। इसलिए कहा जाता है या अल्लाह मेरे आबा व अजदाद जानकर अनजाने में कोई गलती किए हो, या अल्लाह उन तमाम गुनाहों से भी माफ़ी मांगता हूँ। आबा व अजदाद, इसलिए कि उसका असर जब अल्लाह नाराज़ होता है किसी पर, हदीस पाक में है 7 पीढ़ियों तक अल्लाह उसका बदला लेता है। इन्नी इदा उसीतु गज़िबतु व इदा गज़िबतु लअनतु फ़इन्न लअनत मिन्नी तबलुग सबिअ मिन अल-उल्द। अल्लाह ने फरमाया 7वीं नस्ल तक उस नाफरमानी की लानत बरसती है, 7 नस्लों तक। और हमारा वहाँ जहन कहाँ जाता है बताइए, हमारा दिल दिमाग उतनी दूर कहाँ काम करते हैं। हम लोग तो सरसरी तौर पर फर्स्ट एड का काम करेंगे और छोड़ देंगे, हालांकि 7 नस्लों तक उसका असर पड़ता है। इसलिए यहाँ अल्लाह ताला ने एक जुमला फरमा दिया, कफरू बी आयतिल्ला, जानते हो फिरौन और फिरौनियों को हमने हला क्यों किया, उन्होंने अल्लाह की आयतों को झुठलाया। और कुरान पाक की जो तफसीर मेरे अज़ीज़ भाइयों, हकीकत में मैं तो हमेशा कहा करता हूँ कि एक मसले को जान लेना ये 1000 रकात पढ़ने से अफजल क्यों है, पहले इसको समझो। मन सल्ला, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम इबादत की तरगीब इतनी नहीं दिए जितने सीखने सिखाने की तरगीब दिए हैं। सबसे पहली वही इबादत की नहीं उतरी, पढ़ने की उतरी। हजरत ताबईन ने तबे ताबईन को देखा, ये देखिए कितना फासिला, एक तरफ हुजूर की ज़िंदगी और सहाबा की, उसके बाद ताबईन की, उसके बाद तबे ताबईन की। तबे ताबईन किसे कहते हैं, भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्होंने देखा वो सहाबा, सहाबा को जिन्होंने देखा वो ताबईन, ताबईन को जिन्होंने देखा वो तबे ताबईन हो गया। तबे ताबईन को देखा बहुत ज़्यादा नमाजें पढ़ते थे, तो ताबईन ने क्या कहा जानते हैं, हयातु सहाबा में हज़रत यूसुफ रहमतुल्लाह ने नकल किए हैं इस वाक़े को और इस कौल को। जिस वक्त पूछा गया हज़रत कतादा रदी अल्लाह ताला अन्हु से, ज़रा सहाबा के सिलसिले में कुछ बताइए, सहाबा कैसे थे, तो क्या जवाब दिया, तो जवाब ये दिया, मा कानु अक्सर मिनकुम सलातन वला सियामन। अल्लाह अकबर, जुमले पर गौर करें, यूँ कहने लगे सहाबा इकराम तुम लोगों से ज़्यादा नमाज रोज़े रखने वाले नहीं थे,
तुम लोग बहुत ज़्यादा नमाज़ें पढ़ते हो, नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो, बहुत नमाज़ें पढ़ेंगे। जैसे मैं अक्सर देखता हूँ तरावी में जितने लोग रहते हैं उतने लोग तफसीर में नहीं रहते। तेरी तरावी की 20 रकात एक तरफ, अगर तफसीर में बैठकर मसला सीखकर चला गया ये एक तरफ, पल्ले में रखकर तोला जाए उस तरह की तरावी और 1000 रकात पढ़ ले और एक मसला सीख ले, दोनों बराबर नहीं हो सकते। लेकिन ये कौन जानता है, इसकी तरफ तवज्जो कौन देता है बताइए। तो सहाबी फरमाते हैं माकान अक्सर मिनकुम सलातो वला सियामन, तुमसे ज्यादा वो नमाज पढ़ने वाले रोजा रखने वाले नहीं थे। तुम लोग नफिलें बहुत पढ़ते हो, इसका मतलब ये नहीं कि फराई सुन्नतें पढ़ते थे सहाबा, नफिल पर नफिल नफिल पर नफिल। जैसे कि माशाल्लाह आजकल फजर का अहतमाम कम रहता है, इशराक का बहुत ज्यादा। इशराक पढ़ ले क्या भाई, इशराक पढ़ ले क्या भाई, कब तक उनको पूछेगा जय आज फजर की नमाज की पहली रकात क्यों दी छुट्टी सो। इशराक पढ़ ले क्या भाई, पढ़ ले क्या भाई पूछने वाले फजर की तकबीर ओला की तरतीब क्यों नहीं देते। फजर की तो तुम एक रकात छोड़ देते हो और इशराक का बड़ा अहतमाम करते हो। सुना नहीं क्या कहा था उमर रजी अल्लाह तआला असलम से, पूरी रात उसकी तहज्जुद पढ़ना। हालांकि तहज्जुद क्या है, तमाम नफिलों का सरदार, तमाम नफिलों का सरदार तहज्जुद है। तहज्जुद से बड़ी नफिल नमाज कोई नमाज नहीं, तहज्जुद सबसे आला दर्जे की नमाज। तहज्जुद वो नमाज है जो नबियों पर अल्लाह ने वाजिब किया था। किस पर वाजिब, नबियों पर वाजिब। फतहज्जद भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सब लोग ख्वाब सुनाते थे, हुजूर मैंने ख्वाब में ये देखा, हुजूर मैंने ख्वाब में ये देखा, हुजूर मैंने ख्वाब में ये देखा। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर को हमेशा ये परेशानी होती थी, अरे भाई मैं कौन सा भी ख्वाब नहीं देख रहा हूँ, कौन सा तो भी ख्वाब देखा तो मैं भी बोलूँगा हुजूर मैंने ये ख्वाब देखा। बुखारी शरीफ में ये रिवायत मनकूल है। तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर को बहुत दिल के अंदर एक एतबार से, तो उस दिन उन्होंने ख्वाब देखा, अजीबो गरीब ख्वाब। ख्वाब ये देखा, दो फरिश्ते आए, कहा है अब्दुल्लाह इब्ने उमर को, उठो भाई उठो जाएंगे उठो। है अब्दुल्लाह इब्ने उमर उठे तो दोनों फरिश्ते पकड़ कर ले गए। ये फरमाया नहीं, ये बुखारी शरीफ की रिवायत है। उठा कर ले गए, ले जाने के बाद सीधे जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं। किसकी तरफ, अरे भाई किसकी तरफ, किसको, हत अब्दुल्लाह इब्ने उमर को जहन्नम की तरफ। अब उनको भुक भुक इशू हो गई, अरे ये कहाँ ले जा रहे हैं जहन्नम की तरफ। वहाँ ले गए तो ढक्कन बंद है, जहन्नम का ढक्कन बंद है। ले गए फिर कहा छोड़ो बिंदु छोड़ो छोड़ो छोड़ दिए। वो जो घबरा कर उठे हैं परेशान परेशान परेशान, या अल्लाह ये ख्वाब पब्लिक के सामने सुना सका है क्या। सब जिन्हें बोलते या अल्लाह मैं हुजूर में ख्वाब देखा, हुजूर में ख्वाब देखा। भाई कोई अच्छा ख्वाब देखता है तो सबके सामने बोलते थे, हुजूर ताबीर सुनाते थे, और ये ख्वाब पब्लिक के सामने सुना कैसा है। उड़ा लेकर जहन्नम की तरफ ले गए, अल्लाह अकबर। तो उन्होंने अपनी बहन अज़वाज मुतहरात में से हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनको सुनाया कि ज़रा आप अपने बहनवी से यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़रा इसकी ताबीर ज़रा मालूम कर ले और बताएं कि मैंने ख्वाब देखा। तो हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा आपके साले साहब ये ख्वाब देखे, कौन क्या ख्वाब देखे ये ख्वाब। तो हुजूर मुस्कुराए, मुस्कुरा कर कहने लगे काश वो क़ियामुल्लैल कर लेते तो कितना अच्छा था। क़ियामुल्लैल तहज्जुद की नमाज, काश वो तहज्जुद की नमाज का अहतमाम कर लेते कितना अच्छा था। तो तहज्जुद की तरफ तवज्जो दिलाई। तो मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि हम लोग नादानी में बाज़ मरतबा ऐसी हरकत, देखो हमेशा याद रखो, हमेशा अफजल को पहचानो जानो,
सहाबा इकराम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले ये इल्म दिया, अफजल क्या है वो जानो। एक मरतबा हो ईशा की नमाज, ईशा की नमाज, सहाबा सब के सब मस्जिद में आ गए और सब इंतज़ार में हैं, यहाँ तक कि हज़रत उमर फरमाते हैं हुजूर के पास आकर, नामति निसा वस्सिबियान या रसूल अल्लाह, हुजूर औरतें भी सो गईं बच्चे भी सो गए। और ख़ुद के बारे में हज़रत उमर फरमाते हैं सहाबा इकराम पूरे के पूरे घुटना ही खड़ा कर लिए उंगले को ही ऐसा घुटना यूँ खड़ा कर लिए सहाबा आ जाकर उनका सर घुटनों को लग रहा था यूँ ऐसा बैठ गए सहाबा। ये इस तरह बैठना सहाबा इकराम की सुन्नत है, कभी ऐसा बैठते थे कभी ऐसा बैठते थे। इस तरह बैठने किसकी सुन्नत? सहाबा की भी सुन्नत, हुजूर की भी सुन्नत, हुजूर भी ऐसा बैठते थे। तो ऐसा बैठ कर सो रहे हैं तो कहते हैं आप अलैहि सलाम एक इंसान से जो अहम मसला लेकर आया हुआ था उससे गुफ्तगू कर रहे हैं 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 करते ही रहे, यहाँ तक के रात का तिहाई हिस्सा गुजर गया। सहाबा वेटिंग में है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ टॉकिंग में है और उधर एक मीटिंग चल रही है, मशवरा चल रहा है बहुत अहम, पता नहीं वो कौन थे क्या थे उसकी वजाहत सहाबा ने नहीं फरमाई, लेकिन कोई अहम मसला था जो वहाँ और पूरे सहाबा बैठे हुए हैं। तो हुजूर ने बता दिया इशारे से जो मसला मैं हल कर रहा था वो मसला हल करना अफजल है उसके मुकाबले में कि मैं आकर यहाँ तुम लोगों की नमाज पढ़ाऊँ, उससे अफजल क्या वो मसला हल कर। अल्लाह का हुक्म है पहले उसका मसला हल कर, क्यों? अगर अब हल नहीं करेंगे, अगर वो चला गया नमाज के बाद बहुत बड़ा बवाल होगा। और हमें लोग क्या बे बाता क्या बे बाता भाई, एक है दुनियावी बेकार बाता, एक है अहम बात। खैर मैं अर्ज करना चाहता हूँ वो बात इससे अफजल। अब हमारी जो तफसीर दरस तफसीर है, दरस तफसीर क्यों है? दरस तफसीर इल्म सीखने और सिखाने के लिए है, ये बयान नहीं है, ये बयान नहीं, ये दरस। दरस के माने क्या? सबक। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान नहीं होता था, दरस होता था। और कुरान पाक में भी दरस का जिक्र है, यतदर्रसून किताब अल्लाह, किताब का दरस होता था, बयान नहीं। और हमारे यहाँ अब बयान की तरफ तवज्जो, किसका बयान किसका बयान किसका बयान। और हकीकत में क्या है? बयान कहते हैं वजाहत को, दर्स कहते हैं सबक को। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सबक पढ़ाया गया, इक़रा पढ़ने को कहा गया, बयान करने को नहीं, पढ़ो पढ़ाओ पढ़ो पढ़ाओ ये कहा गया। आपको ये नहीं कहा गया, बयान किसे कहते हैं? हम तो सुबह शाम बात करते रहते हैं, वो सब के सब बयान हैं। चुनाचे यहाँ देखिए कुरान पाक में दर्स के सिलसिले में अल्लाह ताला ने क्या क्या इशारा फरमाया। एक तरफ इशारा है अम लकुम किताबुन फीहि तदरुसून, सूरह कलम में अल्लाह ताला पूछते हैं क्या तुम्हारे पास किताब नहीं है जिसको तुम आपस में पढ़ो और पढ़ाओ, पढ़ने पढ़ाने के लिए तुम्हारे पास किताब नहीं है क्या? मतलब अल्लाह ने जो किताब हमें दिया ये पढ़ने पढ़ाने के लिए दिया, सीखो सिखाओ। कुरान से बढ़कर मुअल्लिम दुनिया में कोई नहीं, कुरान सबसे बड़ा मुअल्लिम। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? रहमान कौन है पूछना चाहते हो? अल्लमल कुरान, जिसने कुरान सिखाया, इंसान को बनाया और उसे बोलना सिखाया। अल्लामत बयान, बयान के माने बोलना, बोलना ये आप घर में भी बोलते रहते हैं, यहाँ भी बोलते रहते हैं, वहाँ भी बोलते रहते हैं, हर जगह बोलना होता है, लेकिन दर्श देना हर एक की बस। बयान तो सबके सब कर सकते हैं, दर्श हर एक नहीं कर सकते। तो यहाँ दर्श के बारे में अल्लाह ताला ने कहा। और एक जगह पर अल्लाह का क्या इरशाद है? फरमाया अल्लाह ताला ने मा वमा आतैतुम मिन कुतुबिन यदुर्रुसूनहा वमा अरसलना इलैहिम क़ब्लक मिन नदीर
फरमाया जो कुछ किताब हमने उन लोगों को अता किया है पिछली उम्मतों को, तौरात हो, इंजील हो, जबूर हो, वो क्यों दिया? ये दुरुसूना, वो किताबों की वो दर्स दें। और कुरान पाक का दर्स ख़त्म हो गया तो नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, कुरान पाक का मफहूम ख़त्म हो गया, कुरान पाक का ताल्लुक़ ख़त्म हो गया। इतने पूरे लोग जहाँ जहाँ कुरान पाक सुनते हैं उनसे पूछिए आपने कुरान क्या समझा? कुछ भी नहीं समझा। तो कुरान नहीं समझा तो फिर कुरान उतरा क्यों? वे कुरान का तिलावत के लिए उतरा, सिर्फ तिलावत कुरान पाक का मकसूद नहीं है। कुरान हमारा गाइड है, कुरान हमारा रहबर है, कुरान हमारा दलील है, कुरान हमारे लिए हुज्जत है, और कुरान हमारे लिए पेशवा है, इमाम है। अब इमाम साहब को हम समझे ही नहीं, इमाम साहब को हम पढ़े ही नहीं। कुरान असल में अल्लाह के तरफ से पैगाम, अल्लाह का ख़त। जैसे पहले ज़माने में खतूत आते थे तो ख़त लेकर जो नहीं पढ़ना जानता था वो लेकर घूमता था, अरे अभी ज़रा ये ख़त क्या है, ज़रा बोलो, ज़रा ये ख़त क्या है, बोलो, ये ख़त क्या है, बोलो। इसीलिए उलमा फरमाते हैं रसूलों को रसूल क्यों कहा जाता है? रसूल रिसालत से है, यानी अल्लाह के तरफ से ख़त पहुँचाने वाले। भाई अल्लाह की तरफ से ख़त आया, और ख़त आकर इतना ज़माना हो गया, पढ़े ना पढ़े? एक तो ये कहा गया कुरान पाक में कि भाई हम जो आप लोगों पर किताब, उनको जो किताब दिया वो दर्स के लिए दिया, और वमा अरसलना इलैहिम क़ब्लक मिन नज़ीर, और आपसे पहले हमने किसी डराने वाले को नहीं भेजा। देखिए यहाँ और एक आयत, पांच जगह पर दर्स का जिक्र है कुरान पाक में, कदालिक नुसर्रिफुल आयात वलियकूलु दरसता وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ। फरमाते हैं इसी तरीके से हम, कदालिका इसी तरीके से हम, نُصَرِّفُ الْآيَاتِ आयतों को हम घुमा घुमा कर लाते हैं, अपनी निशानियां उन लोगों के सामने घुमा घुमा कर लाते हैं। وَلِيَقُولُوا ताकि वो लोग कहें दरस्ता क्या तुम लोगों ने पढ़ा, तुम लोगों ने पढ़ा, तुम लोगों ने पढ़ा। क्यों ऐसा? वली नुबई ना हो, हम इसलिए दरस्ता सबक पढ़ाने के लिए आपको हमने ये निज़ाम बनाया ताकि हम आपके सामने सबक के ज़रिए से मसाइल और फजाइल इसकी वजाहत फरमाएं, इसकी वजाहत फरमाएं। क्यों? लिकौमी यालमून, ताकि लोग जान लें। तो इल्म जो हासिल होगा वो सबक से हासिल होगा, दर्स से हासिल होगा। दर्स अगर नहीं तो इल्म हासिल कैसे हो सकता है? अब देखिए और एक जगह पर अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं कि इल्लल हक व दरसु मा फीही व लदारुल आखिरतु खैरुन लिल्लदीन यत्तकून। फरमाते हैं वो लोग जिन लोगों ने अपने ईमान को बचाया, अपने लोगों को बचाया, वो कौन लोग थे जानते हो? वह दरसु माफी ही, जो कुछ अल्लाह की किताब में होता था वो तमाम बातें पढ़ पढ़ कर वो सबक पढ़ाया करते थे, सबक सिखाया करते थे। तो इसको कुरान पाक में नकल किया, फिर फरमाया आखिरत ये बेहतर है उन लोगों के लिए जो तकवे वाले हैं। अफला ताकिलून, क्या हम इतनी तफसील से समझा रहे हैं तुम लोग समझते नहीं हो? अल्लाह पूछ रहे हैं भाई इतनी तफसील से समझाने के बावजूद तुम लोग समझते क्यों नहीं? और एक आयत सुनिए, फरमाते हैं वलाकिन कूनु रब्बानीयीन, ए लोगों तुम रब्बानी बनो, अल्लाह वाले बनो, बिमा कुंतुम तुअल्लिमून अलकिताब व बिमा कुंतुम तदरुसून। किसके ज़रिए से अल्लाह वाले बने? देखो भाई कुरान पाक की आयत, अल्लाह वाले बनने के लिए क्या करना? तो कुरान यूँ कहता है, कुरान यूँ कहता है, उस आयत को आप हजरात अच्छी तरह समझें और दिल में बिठा लें। रब्बानी कब बनेंगे? बिमा कुंतुम तुअल्लिमून अलकिताब, तुम जो अल्लाह की किताब आपस में सिखाते हो, वो बिमा कुंतुम तदरुसून, और जो किताब तुम लोग पढ़ते हो।
यानी क्या मतलब, दर्स पढ़ते हो तो दर्स पढ़ते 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 तुम अल्लाह वाले बन जाओगे। इसीलिए हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से जब पूछा गया, हजरत ज़रा बताइए अल्लाह वालों को मैं कहाँ तलाश करूँ, हज़रत अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने फरमाया, कुरान पढ़ने पढ़ाने वालों में तलाश करो, वहाँ आपको अल्लाह वाले मिलेंगे। कहाँ मिलेंगे? और आजकल अल्लाह वालों को तलाश करने के लिए कोई मदरसा आता है? कहाँ जाते हैं? खानखा जाएंगे, ज़रूर होंगे भाई। वो अल्लाह वाले बने कहाँ से? शोरूम में अगर कोई पीस आप देखने जा रहे हैं तो भाई वो पीस क्या ज़बरदस्त शोरूम है। शोरूम में गाड़ी लाने के वास्ते फैक्ट्री कहाँ जी है? वो कोने में पड़ी हुई है फैक्ट्री। फैक्ट्रियाँ पूरे जंगला में रहती हैं, बयाबा में इंडस्ट्रियल एरिया, और जितने मार्केटिंग एरिया हैं वो सब के सब शहरों में रहते हैं। शहर के फला खतीब साहब, फला इमाम साहब, अरे वाह अरे वाह, अरे वो वाह वाह के काबिल कहाँ से बने? वो मदरसों से बने। और ये वीकली मदरसा हमारा जो सबक है ये कौन सा है? वीकली। अरे भाई दर्स जहाँ होता है उसी को मदरसा कहा जाता है। दर्स है तो मदरसा है, दर्स नहीं है तो मदरसा नहीं। तो हमारे यहाँ जो दर्स का निज़ाम बनाया गया ये वीकली मदरसा है। और वीकली आप हजरात के लिए इंतज़ाम एक बड़े अरसे के बाद तुहरे मुतखल्लल, एक बड़े अरसे के बाद दोबारा अल्लाह ताला ने ये मौका दिया। तो हम लोग अब तो कम से कम, मैं साथियों से कहता हूँ, देखो भाई फ़सअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, बहुत सारे इश्कालात हमारे दिमागों में पलते रहते हैं, ज़िंदगी भर हम पालते रहते हैं। एक साहब को बयान, जुमे के बयान में मैं अक्सर मसाइल बोलता हूँ, जुमे के बयान में ज़्यादा अरबे मसाइल बोलने वाले उलमा कम होते हैं, तो मसाइल जुमे में बताता हूँ। तो मैंने कहा शियों से निकाह करना हराम है, तो वो आकर इतना हैरत का इजहार फरमा कर कहने लगे, हज़रत माफ़ी चाहता हूँ, आपने क्या कहा? कब शियों से निकाह करना हराम? हज़रत माफ़ी चाहता हूँ, मैंने अपने ख़ानदान के 5 निकाह शिया शियों से करा दिया। और निकाह पढ़ाने वाले हमारे लोग थे, कभी उन्होंने पूछा ही नहीं, अरे भाई लड़की कौन सी मसले की है, लड़का कौन से मसले का है। और उसके बच्चे हो गए, वो नाना हो गया, वो दादा हो गया, अब उसका हाल क्या होगा? पूरा हराम में हुआ, पूरी नस्ल नस्ल हराम। क्यों? एक मसला ना जानने की वजह से। एक मसला जैसे बाज़ लोग पूरी नमाज गारत, पूरी नमाज गारत। कौन लोग हैं? जो लोग वजू ढंग से नहीं करते, 50 साल से नमाज पढ़ रहे हैं, 50 साल की नमाज कबूल नहीं हुई। क्यों? उन्होंने दाढ़ी का ख्याल नहीं किया, उंगली का ख्याल नहीं किया, और वो अंगूठी पहने हुए हैं, अंगूठी को कभी हरकत नहीं दी, अंगूठी टाइट पकड़ी हुई है, उसे कभी हरकत नहीं दी। ये क्या हुआ? 50 साल से आप नमाज पढ़ रहे हैं तो आपकी नमाज गई एक मसला ना जानने की वजह से। एक बुजुर्ग थे, उनका बहुत बड़ा चर्चा था, ये बहुत बड़े मुत्तकी। कैसे मुत्तकी? यू नो इसराफ नहीं करते, दो आंख से देखते हैं तो वो एक ही आंख से देखेंगे। क्यों? एक आंख बिला ज़रूरत इस्तेमाल करना इसराफ है। दो सुराख से सांस लेते हैं, वो एक सुराख को बंद कर लिए, दो सुराख से सांस लेना इसराफ है। दो कान से सुनते हैं, वो एक कान को बंद कर लिए, दो कान को इस्तेमाल करना इसराफ है। उनका क्या चर्चा, क्या पर्चा, लोग हुजूम हुजूम आता था, बैत करते थे, और उनका ज़बरदस्त लंगर चलता था। इतने बड़े बुजुर्ग ज़िंदगी में नहीं देखे ना भाई, आज तक पंथी बोलिया क्या जी, दो कान दो आंखों में देखना इसराफ है। वो बेचारे थे, एक आंख काना दज्जाल की सगा बन गए हैं, एक कान को प्लास्टर लगा लिए। अब वो एक तालिब इल्म आया, वो पूछने लगा, ये बुजुर्ग ऐसा 36 हो गया, हाँ इन्होंने निकालते इसने कहा नहीं निकालते, प्लास्टर नहीं निकालते का नहीं, गुसल के वक्त में नहीं, वजू के वक्त में नहीं, कितने साल से ही? 30 पर 2 साल से साक्षी हजरत, निकालना प्लास्टर ना बदलना बस, वो आँख का हिस्सा ऐसा हो गया। तो कहने लगे 30 पर 2 साल की नमाज़ा दोहराना ही हो। कितने साल?
30 पर 2 साल के नमाज़ां दोहराना, इनके 30 पर 2 साल से जिंदगी नापाक जिंदगी, 30 पर 2 साल से नापाक थी, 30 पर 2 साल से नापाक थी, 30 पर 2 साल कुरान पर हाथ लगाना हराम, बीवी बच्चे जो कुछ भी हुए नापाक की हालत में हुए, बीवी से मिलना नापाकी की हालत में। अब लोग हैरत में पड़ गए, अरे क्या भाई ये पट्टा ऐसा बोल रहा ना। कुरान कहता है जब नमाज को खड़े हो तो पहले चेहरा धोया करो, और चेहरे में हम क्या कहते हैं, एक बाल के बराबर कोई जगह खुश्क ना रहे, और इनकी ये जगह तो खुश्क है, वजू कहाँ से होगा, गुस्ल कहाँ से होगा। तो मैं अर्ज करना चाहता हूँ, ये मसला ना जानने की वजह से मेरे भाइयों ये छोड़िए। मैं खैर ये तो बात है ही, कर्नाटक में देहात में 1000 से ज़ायद आपको ऐसे शादियाँ में बता सकता हूँ जो भांजी और भतीजी से लोगों ने निकाह कर लिया। किससे? अरे भाई भांजी, भांजी से निकाह करना जायज है क्या? मेरे घर में आकर फैसला हुआ भांजी से निकाह। भांजी से निकाह ना करने की वजह से खुद का, खुद की बहन और खुद का बहन भी कत्ल करने के लिए आ गए, तलवार के नोक पर इसका निकाह कराया गया। और निकाह करने के बाद 4 बच्चे होने के बाद से पता चला, अरे भाई मेरा निकाह हराम का हुआ है। जब इसने कहा मेरा निकाह नाजायज हुआ तो लोगों ने उसे मार मार कर जिस वक्त हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया, हॉस्पिटल से वो भागकर बेंगलुरु आए। वो भी कब पता चला, जब मस्तूरात में ये बद्दा चिल्ले में निकला तो उसी हालत में 3 दिन भी लगा लिए, अशरा भी लगा लिए। चिल्ले में गया तो पता चला कोई मुफ्ती साहब बयान कर रहे थे मुहर्रमात अबदिया कौन है, किन किन लड़कियों से निकाह नहीं करना, उनके सिलसिले में उन्होंने बताया तो पता चला भांजी से निकाह नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, हराम है। तो तब जाकर इसे पता चला, ओहो मेरी बीवी तो मेरी भांजी है। अरे मामू भांजी हो गए नहीं हो गए, तो मसाइल कितनी ज़रूरी। तो इसलिए तो अल्लाह ताला ने जो कुछ हमें अता फरमाया, हम लोग इंशाल्लाह नियत करें ज़रूर हम सीखेंगे और दूसरों को जाकर सिखाएंगे, करेंगे भाई इंशाल्लाह। तो वअख़ज़हुमुल्लाहु बिज़ुनूबिहिम, जो लोग कुफ्र किया अल्लाह ने उनको उनके गुनाहों के बदल में गिरफ्त फरमाया। इन्नल्लाहा क़वीयुन शदीदुल इक़ाब, अल्लाह बड़ा ज़बरदस्त हिसाब लेने वाला है, गिरफ्त करने वाला है। इसीलिए आगे फरमाया ज़ालिक बिअन्नल्लाहा लम यकु, ये इस वजह से है अल्लाह ताला उस वक्त तक किसी बंदे की नेमत को नहीं बदलता जो कुछ नेमतें अल्लाह ने उसे अता फरमाए हैं, यहाँ तक कि वो लोग अपने आप को ना बदल लें। कोई नेमत ज़ाइल होती है तो वो अपने आप को बदलने से ज़ाइल होती है। अगर हम उस नेमतों के शुक्रगुजार रहेंगे अल्लाह कभी वो नेमत नहीं छीनेगा। व अन्नल्लाह समीउन अलीम, अल्लाह सुनता भी है, अल्लाह जानता भी है कौन कौन क्या क्या बोल रहे हैं, अल्लाह सुन रहा है, अल्लाह ताला जानता है कौन कौन क्या क्या हरकतें कर रहे हैं। बहरहाल अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए हमारे साथ तमाम साथियों को जिन्होंने माशाल्लाह दोबारा इस महफिल को कायम किया, दरस कुरान की मजलिस को कायम किया, और आप हजरात को दोबारा इसके क़दरदान होने का मौका दिया ताकि आप हजरात इसके क़दरदान हों और अच्छी तरह जहाँ तक हो सके बेहतर से बेहतरीन आप यहाँ तशरीफ़ लाकर अपने उलूम में इजाफ़ा फरमाएं। अल्लाह हमें शरीयत को अमल की तौफीक अता फरमाएं। चंद सवालात हैं, दीवारों पर कुरान की आयात के तोगरे वगैरह खुले लटकाना कैसा है? लटका सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। दीवारों में ऐसी जगह लटकाना जहाँ बेअदबी ना हो, जैसे कुरान पाक की आयतें खिलाफ काबा में भी लिखे हुए हैं, वो भी खुला ही है। तो अगर ऐसी जगह है जहाँ पर बेअदबी नहीं हो रही है जायज़, जैसे यहाँ बहुत सारे जगह पर ऐसे मस्जिदों के ऊपर पत्थरों में कुरान पाक की आयतें लगाए रहते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं, बस उसकी बेअदबी ना हो।
बोसीदा किताबें और कुरान मजीद को क्या करना चाहिए, बोसीदा किताबों को जला सकते हैं, कुरान मजीद को कब्रस्तान में दफन कर देना चाहिए। बोसीदा किताबों को भी जला कर उसके राख को कहीं महफूज जगह पर, इसलिए कि वो बड़ी किताबें होती हैं, ज़्यादा होती हैं, उसे सब दफन करना मुश्किल होता है, लेकिन कुरान पाक के सिलसिले में जलाने की इजाज़त नहीं है, उसे ले जाकर दफन कर देना चाहिए। तो बोसीदा किताबें हैं, बेकार दीनी किताबें हैं, उसे भी दफन कर देना चाहिए, दीनी किताबें हैं उसे भी दफन कर देना चाहिए। मोबाइल में कुरान मजीद पढ़ सकते हैं मजबूरी में, जब कुरान पाक ना हो, जब कुरान पाक ना हो, आप कुल कुरान पाक दस्तियाब नहीं है, जैसे बस में जा रहे हैं, ट्रेन में जा रहे हैं, वहाँ कुरान पाक आपके पास नहीं है, कुरान पढ़ना चाहते हैं तो मोबाइल में आप पढ़ सकते हैं। अगर कुरान पाक है तो बेहतर अफजल यही है कि आप कुरान पाक को उठाएँ। कुरान पाक को उठाना भी इबादत, कुरान पाक को संभालना इबादत, कुरान पाक को खोलना इबादत, कुरान पाक को देखना इबादत, इन तमाम इबादतों के साथ पढ़ते रहेंगे तो आपको सवाब मिलता रहेगा। इसलिए कि मोबाइल में सिर्फ कुरान नहीं होता, मोबाइल में सब आड़े टेढ़े सब चीज़ें भी होती हैं, तो इसलिए मोबाइल मजबूरी के वक्त में पढ़ सकते हैं, इख्तियारी के वक्त में नहीं पढ़ सकते। नहीं पढ़ सकते का मतलब ये है कि भाई पढ़ना मुनासिब नहीं है, पढ़ना मुनासिब नहीं है, कुरान पढ़ना अफजल है। अगर मिसाल के तौर पर रमज़ान मुबारक में मस्जिदों के पूरे कुरान सब उठा लिए, अब आपके पास कुरान ही नहीं है, रमज़ान में इतना उठाते हैं, सदी के अवकात में कहाँ उठाते हैं, रमज़ान ही में लोग उठाते हैं, तो आप उस वक्त में भाई उठ जाना, कुरान लेना, भाई हमारे पास मोबाइल में है कुरान, आप पढ़ रहे हैं, कोई हर्ज नहीं। तो लेकिन इसके आदि ना बने। इंतकाल के बाद ईसा अलैहि सलाम की नियत से 6 महीने बाद खाना या छमी करना कैसा है? असल में देखिए, इंतकाल के बाद ईसा अलैहि सलाम की नियत से पूरी ज़िंदगी कभी भी कर सकते हैं, पूरी ज़िंदगी, लेकिन ये तारीख मुतय्यन करना, बरसी, चहलम, दसवीं, बीसवीं, ये आकर मना है, ये मना है, तारीख मुतय्यन करना ये मना है। ईद की तारीख मुतय्यन है, ईद की शबे कदर भी मुतय्यन नहीं है। अरे शबे कदर का मुतय्यन है, शब बरात मुतय्यन है, शबे कदर का मुतय्यन है, शबे कदर मुतय्यन नहीं है, और ईद मुतय्यन है, जो मुतय्यन है वो मुतय्यन है, जो मुतय्यन नहीं है उसे मुतय्यन नहीं करना चाहिए। और ईसा अलैहि सवाब मैं हमेशा साथियों से पूछता हूँ, ईसा अलैहि सवाब राहत को, राहत पहुँचाने के लिए है, और आप जनाब राहत कब पहुँचाना, जाते ही फौरन राहत पहुँचा देना, आईसीयू में एडमिट करते ही ट्रीटमेंट शुरू करा दे, नहीं करा दे, आईसीयू में एडमिट कर दो तो छोड़ा ले तो वो जल्दी मरहूम हो जाएगा, फौरन ट्रीटमेंट। तो अब खबर में जो ही दफन कर दिए, फौरन ईसा अलैहि सवाब की ज़रूरत है, इसीलिए हुजूर ने फरमाया इस्तग़फिरू लिअखीकुम फ़इन्नहु अलआन युसअल, अपने भाई के लिए इस्तग़फार करो, अभी उसका सवाल जवाब शुरू हो गया, अभी उसका सवाल जवाब शुरू हो गया, फौरन इस्तग़फार करो। तो मैं याद करना चाहता हूँ हम भी फौरन इस्तग़फार करें, तो हम ईसा अलैहि सवाब 6 महीने के बाद कर दो, 6 महीने तक बेचारा क्यों परेशान करते हो भाई, फौरन करो, फौरन करो, फौरन करो, फौरन करने से अल्लाह फौरन राहत पहुंचा देगा इंशाल्लाह। मरहूम को इमीडिएट, जैसा बहुत तरह तरह इमरजेंसी भी नहीं जानते, तो अब तमाम मरहूम को इमरजेंसी ईसा अलैहि सवाब करना सो, कौन सा ईसा अलैहि सवाब, अरे बोलो भाई कौन सा, इमरजेंसी लेट नहीं जाना, फौरन ईसा अलैहि सवाब इंशाल्लाह उसका सवाब फौरन जितना है उतना कर दीजिए फौरन। यहाँ जैसे कि भाई कोई बंदा सुना के फलां पर अजाब हो रहा है, वो बेचारे के पास 70,000 मरतबा कलमे तैयबा पड़े हुआ एक निसाब था, उसने सुना बुज़ुर्गों की तरफ से कि भाई ये कश वाले बुज़ुर्ग कह रहे हैं इसे अजाब हो रहा है, तो मैंने उनको आजमाने के लिए कहते हैं कि फौरन एक निसाब उस मरहूम के हक में बख्शिश कर दिया, जो ही बख्शिश किया तो फौरन वो बुज़ुर्ग कहने लगे अल्लाह ने उस पर से अजाब को हटा लिया। तो हम भी अल्लाह करे कि अल्लाह ताला हम लोगों को एहसास नसीब फरमाए, हम ना दर्द हुआ और हमारे रिश्तेदार लेट लेकर जा रहे हैं तो कितना गुस्सा आता है, दर्द होते ही उस दर्द के साथ हम दर्द बन जाना चाहिए, दर्द के साथ हम दर्द बन जाना चाहिए, जब हम दर्द बनेंगे
तब जाकर हम भी सोचेंगे हाँ भाई वाह कहते हैं मेरा भाई, हाँ भाई वाह कहते हैं मेरी बीवी, क्या जी दर्द बहुत दर्द हो रहा जी, फिर रो क्या मर जा रही तुम्हें, कह तो क्या बोलना सो, ये जुमला बोलने का जुमला वो बहुत दर्द हो रहा जी को तो कि वो मर जा रही कि वो मर सका कर रही सो, ये सब जुमले दर्द के टाइम पर बोले तो हम लोगों को कितना अच्छा लगेगा। इसी तरह मरहूमिन को हमें लोग ठहरो जी मर जा रही तुम्हें 6 महीने के बाद करती, ठहरो जी मर रही चिल्ले के बाद करती, क्या हो तुम ना होता अर्जेंट साल के बाद करती, और बोलेगा तो बेचारे बेचारे के साथ वफादारी कर रहे हैं गद्दारी कर रहे हैं। तो इसलिए जो कब्र में चला गया इमीडिएट एक्शन लेना चाहिए। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। लक अलहम्दुलिल्लाह शुक्र अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا القرآن الحكيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا القرآن الحكيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا القرآن الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। भाई हमारे मुदसर भाई के घर में माशाल्लाह तमाम ख्वातीन के लिए बच्चों के लिए क्लिनिक की इफ्तिताह है, वहाँ आप हजरात के लिए